हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं आपका दोस्त महेश कुमार। और आइए देखते हैं रेसिप्रेटिंग पंप क्वेश्चन। दिस क्वेश्चन आस्क्ड इन इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम 2012। सो क्वेश्चन इज, ए सिंगल एक्टिंग रेसिप्रेटिंग पंप लिफ्ट ए लिक्विड ऑफ स्पेसिफिक वेट 9.0 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब फ्रॉम ए प्रेशराइज स्टोरेज रिजर्वायर टू एन ओवरहेड कंटेनर। द फ्री सरफेस इन द सप्लाई रिजर्वायर इज एट एन एलिवेशन ऑफ 3.5 मीटर अबव द सेंटर ऑफ द पंप। सो फ्री सरफेस ऑफ द लिक्विड क्या है? 3.5 मीटर अबव द सेंटर ऑफ द पंप है। द एम्बियंट प्रेशर ओवर द लिक्विड सरफेस इन द सप्लाई रिजर्वायर इज 27 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर वैक्यूम। सो लिक्विड सरफेस के ऊपर जो प्रेशर है वह 27 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब वैक्यूम है। The other relevant data relating to the pump are as follows: length of the suction pipe 6 meter, diameter of suction pipe 10 centimeter, minimum pressure anywhere in the system 27 kilopascal absolute, length of stroke 50 centimeter, diameter of cylinder 20 centimeter, atmospheric pressure 99 kilonewton per meter square absolute. Determine the maximum speed admissible in RPM. Okay, friends. So question has given. Here, so data has given specific weight of the liquid, specific weight of liquid rho g equal to 9 kilonewton per meter cube, suction head 3.5 meter, ambient pressure over the liquid surface 27 kilonewton per meter square vacuum, LS is the length of suction pipe 6 meter, DS is the diameter of suction pipe 0.1 meter, suppression pressure head, H suppression equal to 27 kilo Pascal absolute. So here divide by rho g, so the value will give in the meter, and stroke length L equal to 0.5 meter, dia of cylinder 0.2 meter, and atmospheric pressure in pressure ATM 99 kilonewton per meter square absolute. If to convert this, divide by rho g, it will come in meter. Okay friends, so this is the case we are discussing. This is the reciprocating pump, cylinder, piston rod, and here this is delivery pipe, and this is the suction pipe, this is the suction head, and this is the tank in which liquid is there. The suction head is this surface of the liquid to center of the reciprocating pump. The length is 3.5 meter, length of the suction pipe 6 meter, and dia of the suction pipe 0.1 meter it is given. And here above the tank the pressure is 27 kilonewton per meter square vacuum. Okay friends, this is the case has given. Now friends, ambient pressure over the liquid. Now here we are talking about, it is given the vacuum 27 kilonewton per meter square vacuum. So absolute is equal to what? Absolute equal to, जब हम absolute में convert करेंगे friends इसको, तो HATM जो भी होगा उसमें से इसको minus कर देंगे तो हमारा जो है absolute pressure आ जाएगा. So ambient pressure over the liquid in absolute में क्या हो जाएगा friends? Absolute में क्या हो जाएगा? Atmospheric pressure प्लस एम्बियंट प्रेशर. सो एम्बियंट प्रेशर ही इज हियर वैक्यूम हैज गिवेन. सो दिस वैक्यूम इज निगेटिव वैल्यू. सो वी विल माइनस दिस वन 99, एंड दिस एटमॉस्फेरिक प्रेशर हैज गिवेन 99, एंड दिस इज द अबव द लिक्विड सरफेस 27 विच इज निगेटिव. सो इट विल कम हियर 72 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर एब्सोल्यूट. सो दिस इज एब्सोल्यूट वैल्यू. Here, this is the absolute value, 72 kilonewton per meter square absolute above the liquid surface. Okay, friends. Now, friends, if you will convert this in meter, so ambient pressure head H naught. This is the H naught. If you convert in meter, H naught equal to P. This is the P or P naught we can say, P by rho g. So the value will come 8 meter, 72 divided by 9 is the
रोजी वैल्यू इज इक्वल टू गिवेन 9.0 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, सो इट विल कम 8 मीटर एब्सोल्यूट। ओके फ्रेंड्स, सो हियर 8 मीटर एब्सोल्यूट इट विल कम। ओके फ्रेंड्स, नाउ सेपरेशन प्रेशर हेड हैज गिवन, फ्रेंड्स सेपरेशन प्रेशर हेड हैज गिवन 27 किलो पास्कल एब्सोल्यूट, डिवाइड बाय रोजी कर देंगे तो हमें जो है मीटर में मिल जाएगा। सो सेपरेशन प्रेशर हेड कितना हो जाएगा, 27 डिवाइड बाय 9 इक्वल टू 3 मीटर एब्सोल्यूट। ओके फ्रेंड्स, नाउ दिस इज द इंडिकेटर डायग्राम, आई विल एक्सप्लेन दिस। दिस इज द डन बिटवीन प्रेशर हेड एंड स्ट्रोक लेंथ, दिस इज द एटमोस्फेरिक प्रेशर लाइन, वाट एवर प्रेशर इज देयर अबव द लिक्विड सरफेस दैट इज एम्बियंट प्रेशर, एम्बियंट प्रेशर ऑफ द सक्शन टैंक इक्वल टू 8 मीटर, सो दिस वैल्यू विल गिव द प्रेशर अबव द लिक्विड सरफेस। ओके फ्रेंड्स, नाउ आई विल एक्सप्लेन दिस, बट फर्स्ट अंडरस्टैंड दिस वन, इफ द पंप इज लाइक दिस, इफ रेस्पिरेटिंग पंप इज लाइक दिस, दिस इज द रेस्पिरेटिंग पंप, दिस इज द रेस्पिरेटिंग पंप एंड दिस इज द सक्शन हेड, सॉरी दिस इज द सक्शन लाइन, दिस इज द सक्शन हेड, दिस इज द डिलीवरी हेड, दिस इज द सक्शन लेंथ। ओके फ्रेंड्स, इफ दिस इज द केस, अगर हमारा सक्शन लेंथ जो है नीचे है, बिलो द सेंटर ऑफ द सिलेंडर, तो क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या होगा, लिक्विड सक होगा, जब पिस्टन हमारा दिस पॉइंट से मूव करेगा तो इसमें निगेटिव प्रेशर क्रिएट होगा या वैक्यूम क्रिएट होगा जो लिक्विड को सक करेगा एंड लिक्विड विल इंटर। ओके फ्रेंड्स, लिक्विड विल इंटर इन द सिलेंडर। नाउ हियर इन दिस केस जो इंडिकेटर डायग्राम होगा डाउन बिटवीन प्रेशर हेड एंड स्ट्रोक लेंथ, इस केस में क्या होगा फ्रेंड्स, दिस इज द प्रेशर अबव द लिक्विड सरफेस, दिस इज द प्रेशर अबव द लिक्विड सरफेस, इफ इट इज अ PATM देन वी विल टेक एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो भी है वो हो जाएगा एम्बिएंट प्रेशर अबव द लिक्विड सरफेस। एंड क्या होगा फ्रेंड्स कि यहाँ पर नेगेटिव प्रेशर डेवलप होगा तो क्या होगा, प्रेशर हेड सक्शन हेड क्या होगा, नीचे आएगा एम्बिएंट प्रेशर से, क्योंकि यहाँ पर हमारा क्या हो रहा है, नेगेटिव प्रेशर और वैक्यूम क्रिएट हो रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो क्या होगा, दिस इज सक्शन हेड हो जाएगा, फिर इसमें क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन हेड होगा HAS, देन दिस इज द सेपरेशन हेड इन एब्सोल्यूट। ओके फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो इट इज गिवन एज एब्सोल्यूट, सो दिस इज द सेपरेशन प्रेशर हेड। तो क्या होगा फ्रेंड्स, जो एम्बिएंट प्रेशर होता है इट इज इक्वल टू द एम्बिएंट प्रेशर क्या हो जाएगा, एम्बिएंट प्रेशर HATM इक्वल टू HS प्लस HAS प्लस H सेपरेशन, HATM इक्वल टू HS प्लस HAS प्लस H सेपरेशन। सो फ्रेंड्स, यहाँ से हम सेपरेशन को फाइंड कर लेंगे, H सेपरेशन की वैल्यू क्या हो जाएगी, H सेपरेशन इक्वल टू HATM, दिस टू वैल्यू विल सेंड दिस साइड, सो HATM माइनस HS माइनस HAS। ओके फ्रेंड्स, नाउ हियर इन दिस केस आवर क्वेश्चन इज सेइंग दैट द टैंक इज अबव द सेंटर ऑफ द पंप, अबव द सेंटर ऑफ द पंप, तो फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, यहाँ से जो टैंक है वह सेंटर लाइन से ऊपर है, तो इस केस में क्या होगा फ्रेंड्स, इस केस में अब इसको देखिए, दिस इज द इंडिकेटर डायग्राम, दिस इज द एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एम्बिएंट प्रेशर अबव द लिक्विड सरफेस, एच नॉट इज इक्वल टू 8 मीटर, सो दिस वैल्यू विल गिव एच नॉट 8 मीटर। नाउ फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ये सकिंग नहीं हो रहा, यहाँ पर जो है दिस पंप में वह निगेटिव प्रेशर क्रिएट नहीं हो रहा है, या यू कैन से दैट कि लिक्विड ऑटोमेटिक आ रहा है इसमें, क्योंकि अबव द टैंक है ना, तो जैसे ही पिस्टन मूव करेगा तो यहाँ से ऑलरेडी लिक्विड तो अबव है, प्रेशराइज रहेगा, सो इट विल कम इन द सिलेंडर ऑटोमेटिकली। ओके फ्रेंड्स, तो इस केस में क्या हो जाएगा, दिस इज द सक्शन हेड, क्योंकि ऑलरेडी इतना जो है ऊपर ऑलरेडी हमारा है, दिस इज द एटमॉस्फेरिक सॉरी एम्बिएंट प्रेशर एच नॉट, इसके ऊपर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, दिस इज द सक्शन हेड।
This is the suction at 3.5 meter, and this value will give the HS value, and this value will give the separation head. Okay, friends, in absolute. Okay, friends, it is clear. Earlier case में क्या था? यहाँ पर this value is already below the center line, so यहाँ पर जो vacuum create होगा वो suck करेगा, lift करेगा यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये नीचे की तरफ आएगा इस केस में. बट ये लाइन अगर ऊपर होगी तो ऑलरेडी इट विल प्रेशराइज कंडीशन. ओके फ्रेंड्स, इस केस में क्या होगा, इस केस में द लिक्विड प्रेशराइज्ड होगा. इस केस में क्या होगा फ्रेंड्स, देन दिस वैल्यू विल कम अपसाइड. सो यहां से क्या हो जाएगा, दिस इज द एटमॉस्फेरिक लाइन HAS प्लस दिस इज द HS, फ्रॉम हियर दिस इज द HAS एंड दिस इज द सेपरेशन. ओके फ्रेंड्स, आई थिंक नाउ इट इज क्लियर. सो फ्रेंड्स, यहां से क्या हो जाएगा, H सेपरेशन की वैल्यू क्या हो जाएगी, H सेपरेशन की जो वैल्यू होगा वह दिस वैल्यू प्लस दिस सक्शन वैल्यू दिस माइनस दिस वैल्यू, देन इट विल गिव द एस सेपरेशन. इट मीन्स जो एस सेपरेशन की वैल्यू होगी, एस सेपरेशन की जो वैल्यू होगी, एम्बियंट प्रेशर प्लस सक्शन हेड माइनस दिस HAS. ओके फ्रेंड्स, दिस इज द सेपरेशन प्रेशर हेड इन दिस केस. ओके फ्रेंड्स, नाउ क्या हो जाएगा, दिस सेपरेशन इज इक्वल टू एस सेपरेशन इज इक्वल टू एच नॉट प्लस एच एस माइनस एच एस. सो सेपरेशन की वैल्यू कितनी है, सेपरेशन हेड की वैल्यू 3 मीटर है. दिस इज द एम्बियंट प्रेशर हेड 8 मीटर, सक्शन हेड 3.5 मीटर. सो फ्रेंड्स, यहाँ से जो है एच एस की जो वैल्यू होगी वह आ जाएगा 8.5 मीटर. नाउ फ्रेंड्स, वी नो डैट एच एस की जो वैल्यू होती है वो एल एस बाई जी ए बाई ए एस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा होता है. सो मैक्सिमम वैल्यू कितना हो जाएगा, इफ थीटा इज इक्वल टू जीरो पे क्या हो जाएगा, एच एस मैक्स की वैल्यू आ जाएगी एल एस बाई जी ए बाई ए एस आर ओमेगा स्क्वायर. नाउ फ्रेंड्स, विल पुट द वैल्यू हियर, 8.5 इक्वल टू एच एस की वैल्यू हो जाएगी 8.5 इक्वल टू एल एस की वैल्यू दे दिया है 6 मीटर, 6 डिवाइड बाई 9.81. दिस इज द एरिया ऑफ द पिस्टन अ सिलेंडर, दिस इज द एरिया ऑफ द पाइप, आर वैल्यू हैज गिवेन, एंड दिस इज द आर वैल्यू इक्वल टू स्ट्रोक लेंथ डिवाइड बाई 2. सो स्ट्रोक लेंथ हैज गिवेन 0.5 डिवाइड बाई 2, एंड दिस इज द ओमेगा स्क्वायर मीन्स एंगुलर वेलोसिटी होल स्क्वायर. सो आफ्टर कैलकुलेटिंग दिस वन फ्रेंड्स, द वैल्यू विल कम ओमेगा इक्वल टू 3.729 रेडियन पर सेकेंड, और स्पीड कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, ओमेगा इंटू 60/2π. सो यहाँ से जो फ्रेंड्स वैल्यू आ जाएगा, स्पीड इक्वल टू 35.617 rpm. ओके फ्रेंड्स, सो दिस इज द मैक्सिमम स्पीड इन दिस केस. ओके फ्रेंड्स, मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए. फ्रेंड्स, थैंक यू.